सो गाइज वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम एक रिपेयर करने वाले हैं एक एसयूवी। सो आप रेडी हो? तो चलो गाइज, पहले हमने इसके बॉडी के पार्ट्स हमने निकाल दिए, पहले से ही मैंने निकाल दिया इसकी बॉडी के पार्ट्स। तैयार हो चुका है, अभी हम रिपेयर कर रहे हैं। अब इंजन पे देखो सारे हम रिपेयर कर रहे हैं। इंजन के सारे पार्ट्स निकाल देते हैं हम धीरे धीरे, फटाफट से हमें निकालना है। जो खराब है धीरे धीरे तो नहीं, लेकिन हमें फटाफट से निकालना है। ऑयल पैन वगैरह सब निकालना है, अल्टरनेटर, ये वाटर पंप हो गया, ये सब एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड। फटाफट से लग जाना चाहिए, ठीक है। व्हील कवर लग गया, इनटेक मैनिफोल्ड, कार्बोरेटर लगने वाला गया, एयर फिल्टर लग गया, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड लग गया। वाटर पंप हमने रिसाइकल करके नया खरीदना पड़ेगा, तो ये वाटर पंप भी हमने अभी ख़रीद लिया। अब वाटर पंप हम यहाँ पे लगाएंगे। वाटर पंप हमने लगा दिया। अल्टरनेटर रिपेयर करेंगे, और ये अल्टरनेटर को अभी हम यहाँ पे लगा देंगे जल्दी से। और ये ऑयल पैन हमने ख़रीद लिया है, और अभी ऑयल पैन भी हम लगाएंगे। सो ऑयल पैन ख़रीद दिया। और क्या चाहिए था? ये ऑयल पंप लेना था, और एक फ्यूल पंप, ऑयल पंप नहीं फ्यूल पंप भी लेना था, और ऑयल फिल्टर, ऑयल पैन। तो ये ऑयल पैन हमने लगा दिया है यहाँ पे। और अब हम ऑयल पैन, अरे हाँ, इसे तो हमें रिसाइकल करना। अब फ्लाई व्हील लगा दिया, ये लास्ट क्लच, और ये लास्ट क्लच हाउसिंग रिपेयर हो चुका है, और ये लग गया। इसी के साथ अपना इंजन कंप्लीट हो गया। अभी गाड़ी कैसी दिखेगी, ये एसयूवी कैसी दिखेगी, ये अभी आपको समझ में आएगा। देखो देखो कैसी लगने वाली थी ये एसयूवी। देखो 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 अब कैसी लग रही है। मैंने तो स्टार्टिंग में आपको दिखाया भी नहीं थी एसयूवी कैसी दिखने वाली, जो कि अभी दिखना शुरू हुआ है। इसका नज़रिया, मतलब आपका नज़रिया बहुत अच्छा है, जो कि इस गाड़ी को अच्छा दिखा रहा है, वरना मेरे को तो ये गाड़ी अच्छी दिख भी नहीं रही थी। देखो सब मैंने लगा दिया। अब कुछ बचा है सामान, ये रियर बम्पर नहीं फ्रंट बम्पर, ये स्पेयर व्हील लग गया, फ्रंट राइट फेंडर लग गया, ये हुड लग गया, ये मतलब लगा दिया। सो गाइस इसी के साथ अभी अरे विंडशील्ड बची है, अरे बोलो इसे कंप्लीट कैसे नहीं। तो विंडशील्ड हमने ख़रीद ली है,
और ये विंडशील्ड हमने लगा दी। इसी के साथ अपनी गाड़ी कंप्लीट। और डू नॉट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब।